मशीन में डालने के लिए इसको यहाँ से काटते हैं, काट के ऐसा उल्टा करके ये मशीन में होता है ऐसा डाल देते हैं। अब डालने के टाइम पे ये जो कोई भी चीज़ नीचे गिरेगा उड़ेगा तो पूरा एनवायरनमेंट डस्टी हो जाएगा फाइबर से। अब ये डस्टी हो जाने के वजह से उसने तो मास्क वास्क प्रोटेक्शन कुछ पहना नहीं है, तो ये प्रोटेक्शन के लिए इसके पास देखिए ये फाइबर छोटा है, तो ऐसा ये सांस में भी यही जाएगा, ये लंग तक पहुँच जाएगा। ये तो आप 5-10 मिनट में देख रहे हैं, 5 मिनट में, ये तो 8 घंटा वर्कर इधर काम करता है ये हालत में, 8 घंटे में उसका बॉडी ने कितना एक्सेप्ट किया है। अब वो 8 घंटा रघुनाथ मानवर, अ फॉर्मर एम्प्लॉई ऑफ टॉरेंट पावर, हैज बीन इंस्ट्रूमेंटल इन डॉक्यूमेंटिंग केसेस ऑफ एस्बेस्टोसिस एट 2 मेजर इंडस्ट्रीज इन अहमदाबाद। ड्यूरिंग हिज टाइम एट टॉरेंट पावर ही कन्फ्रंटेड द मैनेजमेंट अबाउट द पुअर वर्क एनवायरमेंट एट द प्लांट। ही हैज सिंस बीन क्रिएटिंग अवेयरनेस अमंग वर्कर्स about occupational health and safety. 10 साल पहले कोई को मालूम नहीं था कि एस्बेस्टोस इतना डेंजरस है, क्योंकि हम लोग खुद एस्बेस्टोस से खेलते थे, एक दूसरे को मारते थे, एस्बेस्टोस के पानी में भिगा के बॉल बना के मारते थे, हमको भी पता नहीं था। Digvijay Cements has been manufacturing asbestos cement sheets in its Ahmedabad factory since 1963. Several employees here have been examined and diagnosed with asbestosis. அப்போ அந்த இடத்துல வந்து இந்த ஃபைபர் அது வெளியில இருந்து வருது, சிமெண்ட், இந்த கெமிக்கல் பவுடர், இந்த பிளேஸ் பவுடர், இதெல்லாம் மிக்ஸ் பண்ணி மிசில்ல மிக்ஸ் பண்ணி அதை இந்த மாதிரி அட்டாச் செய்யுது, மேலே போடுறதுனால இந்த மாதிரி அட்டாச் செய்யுது. அது செய்யும்போது அது இந்த மிஸ் பண்ணி வரும்போது அந்த மிஷினை அறுக்குது, ரெண்டு பக்கம் கட்டிங் பண்ணி அறுக்குது. அப்போ அந்த அந்த இடத்துல நான் இருக்கேன் ஆப்ரேட்டர் இருக்கும்போது, அப்போ அந்த அறுக்கும்போது அந்த பவுடர் எனக்கு போய் மூஞ்சில் போகிறதுக்கெலாம் கொடுக்குறாங்க, கைக்கு மோசாக கொடுக்குறாங்க, இத்தனையும் கொடுத்தா அந்த பவுடர் எப்படி இந்த பிமாரி எனக்கு அட்டாக மாட்டேன். ஆக்குபேஷனல் ஹெல்த் ஸ்பெஷலிஸ்ட் ஹவ் டயக்னோஸ் சின்னப்பன் ஆஸ் சஃபரிங் ஃப்ரம் அஸ்பெஸ்டோசிஸ். But medical officers appointed by the company have repeatedly misdiagnosed cases of asbestosis as TB or asthma. As a result, Manwar encourages Chinnappan and others in his situation to maintain independent medical records. These will come in handy if they choose to file a case. Even though victims of occupational diseases can legally file for compensation from the company, fear of losing their jobs prevents them from taking action. கம்பெனியில் நாங்கள் எப்படி கேட்க முடியாது, கம்பெனியில் கடை கொடுப்பாங்களா அப்படின்னா வேலை விட்டு நிறுத்திட்டாக்கா நம்ம எதா கேஸ் வைக்கலாம், இது பண்ணலாம். இப்போ வேலை சாலுவில் இருக்குது, நம்ம போய் கம்பெனியில் இப்போ போய் பைசா கேட்க முடியுமா, அதில் போய் பைசா கேட்க முடியாதுன்னா அப்படின்னா இஎஸ்சி மூலியமா அப்போ இவ்வளோ ரூபா எனக்கு செலவாயிச்சுட்டு மாதம் மாதம் பைசா கட்டுறீங்களா அப்படின்னு சொல்லி இன்கொயரி பண்ணி எதா இது பண்ணலாம்னு பார்க்குறோம். At Torrent Power, asbestos is used as insulation in the boiler and turbine departments. Here again, the stories of workers are frighteningly similar. One case that stands out is that of Naren Prasad Mehra. For the 27 years of his service, little did he know of the dangers he was bringing back home day after day. चारों बाजू से पाउडर उड़ता था, चारों बाजू से, और वो हमारे सांस द्वारा अंदर भी जावे, आँख में भी जावे, कपड़ों पे भी आ जावे, ऐसी पोजीशन। पानी पियो तो पानी नहीं अच्छा लगे, आँख में सफ़ेद सफ़ेद जम जावे, ऐसा होता था। उन्होंने तो आज तक भी नहीं बताया था, वो तो बोलते थे टीबी है तुमको, आज तक भी हमारे उसमें टीबी लिखा है, और टीबी तो 90 दिन में ख़त्म हो जाता है इलाज कराओ, पर हमारा तो आज तक 20 बरस तक भी नहीं ख़त्म हुआ। ये कंपनी से भी एकदम पाउडर पाउडर रहता था शरीर में, और आने के जब कंपनी से आवे रोटी खाने तो उसके बाद में क्या होता था कि बहुत बास आती थी हमको, बास आवे और कपड़े झटके तो पाउडर गिरता, फिर हम कपड़े धोवे उस टाइम पे हमको उल्टी होती थी कि बहुत बास आती है क्या, फिर कैसे भी करके हम धो के डालते थे, क्या करें। मेहरा वॉज डायग्नोज विद एस्बेस्टोसिस। शॉर्टली आफ्टर हिज वाइफ वॉज ऑल्सो फाउंड टू बी अफेक्टेड ड्यू टू सेकेंडरी एक्सपोजर।
Mangabhai Patel is one of two employees at Torrent Power who have received compensation through out-of-court settlements. In 2008, when Patel was in hospital, Manwar was forced to approach the company for help. Kishan Goplani was not as fortunate. He succumbed to asbestosis in 1996, a year before the High Court awarded him an interim compensation of 25,000 rupees. His wife, who took over his work in the boiler room, also died in 2007. Goplani's daughter was left in a desperate situation. Once again, Manwar had to negotiate a settlement with the company. Boiler mein kaam karte the na, boiler mein kaam karte karte unko bimari ho gayi na. कैंसर की बीमारी हो गई ना बीमारी हालत में आते थे ना पर नौकरी फिर भी छोड़ते नहीं थे ये तो मम्मी ने जबरदस्ती नौकरी छुड़वाई बीमार का ऑक्सीजन चढ़ाते थे डॉक्टर को बुलाते तभी भी पैसा था नहीं कि डॉक्टर के दवा कर सकें तो कंपनी से थोड़ी भी हेल्प नहीं मिली कंपनी ने जब ये नेगोशिएशन मेरे साथ ऑफ कोर्ट का तो उन्होंने मेरे को एक मिनट दिया तो इसमें कंपनी ने अपने बचाव के लिए ये लिख दिया कि अभी हम लोग ने पूरा मेडिकल जाँच करते हैं एनवायरमेंट बहुत अच्छा है इसमें कोई प्रॉब्लम है नहीं वो एक कॉज डाल दिया और दूसरा के वर्कर को हम लोग ऑक्यूपेशनल डिसीज के नाम पे नहीं मगर एक ह्यूमन बींग के नाम से पैसा देते हैं तो ये मजबूरन उनके लिए मुझे ये पैसा लेना पड़ता है ये मुझे खुद को फीलिंग हो रहा है ये चीज़ लिख के देने के लिए मगर इसके सिवा मेरे पास कोई और रास्ता ही नहीं है At the peak of its operations in the late 70s, Hindustan Composites Limited had well over 2,000 permanent employees behind these gates. HCL manufactured asbestos industrial products such as textiles and brake and clutch linings. But the management did very little to protect the workers from exposure to asbestos. Workers from every department describe how conditions at the factory deteriorated over the years. Their stories reveal a deadly concoction of apathy, negligence, and deception by the company. चालू केली की मांगा तो मशीनला डबा असायचा मोठे त्यात फायबर टाकायचा फायबर टाकला रोल होऊन बाहेर तो मशीनचे बाहेर इकडे यायचा तो धागा बांधायचा बाबिन भरायचा एवढ्या बारीक धाग्याच्या तो चालू झाले की तो धोवा तो पुढे यायचा कपडा तोंडाला बांधायचा जायचं कंपनी बांधायला फायबर टाकायचा बाहेर काढायचा धागा बाहेर धागा काढायचा तसं 8 घंटे म्हणजे एवढं मिक्सिंग करायचं फायबर मटेरियल जे बनवायचं रॉ मटेरियल ते सगळं मिक्स व्हायचं ड्रग्स पावडर फायबर ॲस्बेस्टॉस हे सगळं मिळून पण त्याची डस्ट म्हणजे चालू रनिंगमध्ये जे मिक्सर जसा असतो तसा मिक्सरमध्ये टाकल्यामुळे त्याची डस्ट सगळी बाहेर यायची आणि ती मग सगळ्या डिपार्टमेंटला कम्प्लीट डिपार्टमेंटला त्रासदायकच होती आणि फॅक्टरी इन्स्पेक्टर जर कधी आले त्यावेळी आवर्जून ते लोक मास्क द्यायचे आम्हाला पण असं डस्ट बी झाडूबिडू मारून एक दाखवून द्यायचे त्या फक्त त्याच दिवशी बाकी कधी काय असं चालूच असं जरा नाही नेहमीप्रमाणे द मॅनेजमेंट हँडेड आउट अ बुकलेट वॉर्निंग द वर्कर्स अबाउट द हेल्थ रिस्क्स ऑफ ॲस्बेस्टॉस फायबर्स दिस बुकलेट इवन डिस्क्राईब द कंडिशन्स ऑफ ॲस्बेस्टोसिस अँड मिसोथिलिओमा डिस्पाईट दिस अँड प्रॉमिसेस ऑफ मेडिकल चेकअप्स द कंपनी टर्न्ड अ ब्लाइंड आय टू द इन्क्रीझिंग नंबर ऑफ वर्कर्स विथ सिम्प्टम्स भाई जबी जवान था ना जब भी जवान था जब भी मेरे कुछ मालूम नहीं पड़ा बाद में थोड़े दिन के बाद में बोले तो 20-25 बरस सर्विस के बाद में मेरे थोड़ा थोड़ा असर हो गया छाती का तो मैं डॉक्टर कंपनी का डॉक्टर आता है उन लोगों को बता नहीं तुम ऐसा कुछ नहीं तुम वो करो ये उन लोग डॉक्टर लोग क्या बताते हैं सोने करो पी करो ये करो वो करो बोल के बताता है
मैं सब करके ला के देता था, और उसका रिपोर्ट मेरे को नहीं बताता था, कंपनी के का बताएगा। वर्कर मर गए तो एक वर्कर मर गया तो क्या हो, जान दो बोल के दूसरा वर्कर आएगा ना। तो मैं फैमिली डॉक्टर को बोला ऐसा ऐसा बात है, तो देखो मेरा छाती में इसमें सब बहुत दर्द होता है, तकलीफ होता है, तो उसका लिए कुछ नहीं, तुम कंपनी के डॉक्टर से चिट्ठी लिख के आओ। कंपनी के डॉक्टर चिट्ठी लिख के देने के लिए तैयार नहीं था। चालत काम जाता ना, रनिंग मनी गेलो, चालत गेलो मैं थोड़ा थोड़ा दम लगाया, थकवाया था, थकवा आला की नंतर मग असं माहिती पडत पडत गेली, पण तो मग त्याच्याबद्दल मध्ये दवा बिवा करून मग थोडा परत आणखी आपलं चालत आलो कामावर व्हायचा, असं घडी घडी त्याला व्हायचा लागल्या जाऊ। काय माहिती नव्हती, भरती झाली दिशा आता आम्ही गेलो, गेल्याच्या नंतर ही माहिती पडली, पण आता पोटाला भुकते करावा लागला। काय बरं, नंतर मग तो लादावाला डॉक्टर कंपनीचा होता, त्रास व्हायचा, कारण आता 6 महिन्यांनी ट्रीटमेंट घ्यायचा, एक्सरे काढायचा, कंपनी पाठवायची खर्च करून त्यांच्याच, आम्ही आपलं जायचं, सांगायचं ओके, कंपनी सांगायची ओके, डॉक्टर पण सांगते ओके, आता आम्हाला काय म्हणजे ओके आहे तर ओके। कंपनीने आम प्रोडक्शन आहे ॲसबेस्टोसचं हे समजून आम्हाला कामगारांची आमची जर काळजी घेतली असती, पूर्वीपासून सांगितलं असतं आम्हाला, तर आणखी आरोग्याच्या दृष्टीने आम्ही तेवढं करता आलं असतं, आणि तेवढी पाहिजे तेवढी आमची काळजी घेतली नाही। पण आता जर कंपनीने ह्या आमच्या आरोग्याला धोकादायक जर जबाबदार असेल तर कंपनी आहे, तर आमची 44 लोकांची कामगार कोर्टामध्ये केस चालू आहे ह्याच विषयावर। तर त्यांना जो त्रास दाखवला आहे युनियनच्या माध्यमातून, जेव्हा डॉक्टरी करून आम्हाला ठाम हॉस्पिटलने सांगितलं की हे यांना ॲसबेस्टोसचं काय आहे, तर कंपनीने ते आम्हाला त्या विषयावर त्यांनी पूर्ण करायला पाहिजे। Many workers only understood the extent to which they had been affected after a health checkup in 2004. This examination by the Occupational Health and Safety Center found 41 confirmed cases of asbestosis out of the 182 workers tested. The center continues to track down former employees of HCL to diagnose cases of asbestosis. From extraction to production, to use and disposal, asbestos exacts a heavy toll on environment and human health. Across the world, more than 40 countries have banned its use. Even Canada, the second largest exporter of asbestos to India, has heavily restricted its use. In India, use of asbestos continues, even as a growing body of evidence builds up against it. Lack of data and reporting has resulted in only 37 cases of asbestos-related compensation in the last 40 years.